इस रेसिपी में ऐसा इंग्रेडिएंट यूज करेंगे जो आपको सर्दियों से होने वाली सारी बीमारियों से दूर रख सकता है, चाहे वो कफ हो, कोल्ड हो या फीवर। मैंने जिंजर गार्लिक को ग्रेट करके लिया है। पैन में थोड़ा ऑयल डाल के मेथी और अजवाइन के साथ जिंजर गार्लिक को भी फ्राई कर लेंगे। थोड़ा फ्राई होने के बाद अनियन डाल के उसको भी फ्राई कर लेंगे। जब कच्चापन निकल जाएगा तो हम इसमें पानी डाल देंगे। पैन में पानी उबलता रहेगा, तब तक हम बनाते हैं एक स्लरी। इसमें मैंने रागी आटा डाला। रागी आयरन, कैल्शियम एंड फाइबर से भरपूर होता है, इसीलिए ये इम्यूनिटी बूस्टर का काम करता है। अब इसमें थोड़ा हल्दी, काली मिर्च और नमक डाल के मिक्स कर देंगे। जब अच्छे से मिक्स हो जाएगा इसको भी हम पैन में डाल देंगे। ये नीचे चिपक सकता है, जब तक उबलता है इसको चलाते रहेंगे। ऐसे चलाते रहेंगे तो ये नीचे नहीं लगेगा। अब जब ये उबलते उबलते 5 मिनट बाद इस कंसिस्टेंसी में आ जाएगा, अब मैं इसको छान लेती हूँ क्योंकि मेरी बेबी को ये मुंह में आते हुए अच्छे नहीं लगते। ये सूप आप कफ, कंजेशन जो भी हो 8 मंथ प्लस से दे सकते हो और वेजिटेबल के साथ भी बना सकते हैं हम। इफ यू लाइक द वीडियो प्लीज सब्सक्राइब।